सामने आप देख रहे हैं ये है जी शायद से 45 ऑफ पाकिस्तान एक्सप्रेस आ रही है जी वज़ीराबाद जंक्शन पर। एक पैरेलल एक्शन देखने को मिल गया है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज 26 दिसंबर सन 2025 और दोस्तों एक दफ़ा फिर मैं मौजूद हूँ आज वज़ीराबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन पर। यहाँ आने की वजह दोस्तों एक नया कदम हनीफ अब्बासी साहब की तरफ से उठाया जा रहा है कि हमारी जो मुख्तलिफ ट्रेन हैं CCTV कैमरा इंस्टॉल किए जा रहे हैं। तो सुनने में तो ये खबर काफ़ी अच्छी लग रही है। अब खैर देखते हैं कि ये क्या खबर ओरिजिनल है या फेक है। लेकिन ये डिस्कवर पाकिस्तान हमारे पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा चैनल है जिसकी तरफ से ये पोस्ट लगाई गई है, तो सोचा कि आपके साथ शेयर करूं। तो वेल दोस्तों, रेल फैनिंग करते हैं वज़ीराबाद जंक्शन पर। 2:50 हो रहे हैं और 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस टाइम वज़ीराबाद जंक्शन अप्रोच बना रही है। ZCU20 ऑन द लीड है जी जाफर एक्सप्रेस के। 6405 आई थिंक जी 6405 है जी। स्पीडी दोस्तों एंट्री हुई है वज़ीराबाद जंक्शन पर, स्पीडी अराइवल। जाफर एक्सप्रेस के पैसेंजर्स बहुत ज़्यादा मौजूद हैं इस टाइम वज़ीराबाद जंक्शन पर। उसके साथ आप देखें RG24 5221 एक मालगाड़ी लेकर आया है जिसके साथ एक अदर आर्मी टैंक है। इसलिए मैं उसकी वीडियो नहीं बना रहा, नहीं तो आपको वीडियो बना के ज़रूर दिखाता, लेकिन इसकी वीडियो नहीं मैं बना सकता। दोस्तों अभी रिएक्शन हो रहा जी 172 डाउन सियालकोट एक्सप्रेस का। 2 नंबर प्लेटफॉर्म से प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर शिफ्ट कर रहे हैं जी। और आज सोचा कि राइड ली गई आज एक छोटी सी। तो दोस्तों रिएक्शन हो रहा है जी 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर। 2 से 1 पर इसको शिफ्ट कर रहे हैं और 1 नंबर से ही ये डिपार्चर करती है रोज़ाना वज़ीराबाद जंक्शन से। 1 नंबर प्लेटफॉर्म दोस्तों यूनिवर्सल लाइन है। इस पर अप और डाउन की गाड़ियाँ कोई भी यहाँ पे आ सकती है और इसी से शाहीन पैसेंजर और हमारी सियालकोट एक्सप्रेस रवाना होती है। ZCU20 6425 का एक ज़बरदस्त विसल। सामने देखें तो दोस्तों लोको शेड मौजूद है वज़ीराबाद जंक्शन का। जबकि सामने आप देख रहे हैं ये है जी शायद से 45 ऑफ पाकिस्तान एक्सप्रेस आ रही है जी वज़ीराबाद जंक्शन पर। एक पैरेलल एक्शन देखने को मिल गया है। खैर मैं तो कोच के अंदर था, मुझे पता भी नहीं लगा। एक पैरेलल एक्शन देखें जी पाकिस्तान एक्सप्रेस का। एक ट्रेन LH मोड में बैक जा रही है और दूसरी ट्रेन वज़ीराबाद जंक्शन पहुंच रही है। एक बहुत ही मज़ेदार एक्शन।
ज़बरदस्त दोस्तों एक पैरेलल एक्शन देखने को मिला। यार ये है जी वज़ीराबाद का प्लेटफॉर्म नंबर 1 जिस पर ट्रैक प्लेस हो गया। तो दोस्तों ये रही 45 ऑफ पाकिस्तान एक्सप्रेस, जिसमें काफ़ी ज़्यादा मुसाफिर जो हैं वो उतरे हैं जी वज़ीराबाद जंक्शन पर। ऐड मैं आपको दिखा नहीं सका क्योंकि फैमिलीज़ हैं, तो मुझे अच्छा नहीं लगता कि इसी तरह कैमरा लेके आप चले जाएं अंदर, तो जिस वजह से मैं आपको जो आज इसका डिपार्चर दिखाता हूँ। है मुसाफिर तो काफ़ी ज़्यादा उतरे हैं जी ट्रेन से। तीन बजकर 229 हो गए। और पाकिस्तान एक्सप्रेस शेड्यूल्ड स्टॉप किया है जी 5 मिनट का, और सिग्नल डाउन हो चुके हैं स्टार्टर और एडवांस, और डिपार्चर विसल भी हो गया फर्स्ट। और इसी के साथ दोस्तों अजान भी शुरू हो चुकी है। सेकंड डिपार्चर विसल हो गया दोस्तों, कैप्चर नहीं कर पाया लेकिन सेकंड डिपार्चर विसल हो चुका है और ट्रेन मूव होना स्टार्ट हो चुकी है। और अजान असर भी स्टार्ट है, इसलिए कुछ ज़्यादा बोलता नहीं, आप डिपार्चर एंजॉय करें। तिरासी 16 PH20। तिरासी 15 है दोस्तों। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, या फिर किसी नेक्स्ट ट्रैवल में, या फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, या फिर किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।